morning. Welcome to class 1. Okay, welcome to class 1. Today we will learn class 1 English chapter 4. Okay, today we will learn class 1 English chapter 4. What is it? What is it? And this is video part 1. Video part 1, we will learn about what is it means, kaun sa cheez hai. Like, do you like riddles? Read the story of Rohan and his grandmother and the fun they had with riddles. Riddles, riddles means puzzle, जिसको हम लोग हिंदी में पहेली बोलते हैं, ठीक है ना? Let's read. Rohan is taking his mother, grandmother home after picking her from the railway station. His father is with him. Grandma says, "I will ask you some riddles. Here is the first one." She asks, "What has three wheels and can take you anywhere in the city?" Simple, Grandma. Rohan says, "It is an auto rickshaw." Right, my boy. Now answer this second riddle. What can fly but not a bird? Grandma asks. Simple, it is an airplane. Rohan jumps with joy. Right again, and here comes the third riddle. What is not a fish but can move in water? Asks Grandma. It is a boat. It is a boat. Answers Rohan. Now, this riddle is story में what is it? वो कौन सा चीज है इस स्टोरी में हम लोग एक छोटा सा बच्चा रोहन छोटा सा बाबू है रोहन वो अपने दादी माँ को स्टेशन से लाने गया था और उनके साथ था उनके पापा दोनों अपने फोर व्हीलर कार में दोनों अपने दादी माँ को स्टेशन से रिसीव करने गया जब वो लोग वापस आ रहा था दादी माँ को लेके तो दादी माँ बोली रास्ते में रोहन मैं तुम्हें एक पहेली बोलूँगा पहेली बुझाओ ठीक है तो रोहन बोला ठीक है दादी माँ मैं जितना हो सकता मैं ट्राई करूँगा दादी माँ बोली फर्स्ट पहेली है वो कौन सा चीज़ है जिसकी तीन चक्का होती है पूरा सिटी में घूमती है तो दादी माँ वो बोला है रोहन बोला है ऑटो रिक्शा सेकेंड पहेली दादी माँ पूछी है वो कौन सा चीज़ है जो उड़ती है लेकिन चिड़िया नहीं है तो दादी माँ रोहन बोला है एरोप्लेन फिर थर्ड रिडिल जो है उसमें दादी माँ पूछी वो मछली नहीं है लेकिन पानी में तैरती है क्या चीज़ है बोला मछली नहीं है पर पानी में तैरती है कौन सा चीज़ है तो रोहन बोला इट्स ए बोट नौका नैया जिसको बोलते हैं ठीक है राइट अगेन सेज ग्रैंडमा दादी बोली है सही आंसर है तीनों रिडिल्स का तुम सही आंसर दिए हैं Now it is Rohan's turn to ask riddles. अब रोहन दादी माँ से पजल बने मीन्स पहली बताए पहली पूछेगा He wants to ask a very clever riddle. He looks at something on the road and asks, What has no wheels and no engine but can take you anywhere in the city quite fast? Grandma says, Simple your feet. That's not the right answer. It has four legs. Rohan explains. Well, it can be you sitting on your father's shoulders, Grandma says. No, Grandma, it has only one head, Rohan says. It can be you rolling on your skates, Grandma answered. No, Grandma, it also has a tail, Rohan says loudly. Both Grandma and father, wooed with laughter, they point at a horse going on them, off them and answer a horse. जब दादी माँ तीन रिडल्स पूछी थी रोहन बताया था एक पहले वाला था क्या था ऑटो रिक्शा सेकेंड वाला था एरोप्लेन तीसरा वाला नैया वाला लेकिन अब रोहन दादी माँ से पूछा वो कौन सा ऐसा चीज़ है जिसमें चक्का नहीं है इंजन भी नहीं है लेकिन बहुत फास्ट पूरा सिटी पूरा बहुत फास्ट घूमती है तो दादी माँ बोली आपके पैर तो बोले नहीं उसका चार पैर है तो दादी माँ बोली तब इसका तो क्या होगा तब आपको पापा के कंधा होगा या तब पापा के कंधे पर बैठ के घूम रहे थे तो बोले नहीं नहीं इसका एक ही हेड है एक हेड है तो स्केट्स होगा रोलिंग स्केट्स होता है ना जिसमें हम लोग चक्का वाला जो जूता जो पैर के हम लोग रोलिंग करते हैं बोले स्केट्स होगा तो बोले नहीं उसके पूंछ भी है टेल भी है तब दादी माँ और पापा दोनों हूट विथ लाफ्टर में जोर जोर से हंसने लगे बोले ओ देखो बुआ रास्ते में जा रही है घोड़ा क्या बोले घोड़ा ये हॉर्स ओके नाउ आई थिंक यू ऑल अंडरस्टैंड द लेसन नाउ आई विल
you choose some word meaning sentences. Next, riddle, puzzle, clever, quick to learn, explain, make clear by giving more information, wound with laughter, laugh loudly, point, show someone something. Riddle, puzzle, puzzle means paheli. Clever, quick to learn means jaldi se seekh lena. Explain, make clear by giving more information. कोई भी चीज को ज्यादा इंफॉर्मेशन देके उसको एक्सप्लेन करते हैं. वुड विथ लाफ्टर, जोर जोर से हंसने लगे, हंसना. पॉइंट, शो समवन समथिंग, किसी को ऐसे पॉइंट देके दिखाते हैं तो उसको बोलते हैं पॉइंट. गॉट इट? ओके, नाउ आई विल एक्सप्लेन दिस सम ऑफ द क्वेश्चंस दैट आर गिवन इन द बुक. वेयर डिड रोहन गो टू पिक हिज ग्रैंडमा फ्रॉम railway station? Who went with Rohan to pick grandma? Father. What did grandma ask Rohan? Puzzle, riddle jisko bolte. How many riddles did grandma ask? 3. What was the riddle that Rohan asked? A horse. Were grandma and father able to answer Rohan's last riddle? Yes. Okay, short answer ki questions hai. 6 questions hai. मैंने एक्सप्लेन किया. ओके, अगेन आई विल रिपीटिंग. वेयर डिड रोहन गो टू पिक हिज ग्रैंडमा फ्रॉम रेलवे स्टेशन? हु वेंट विद रोहन टू पिक ग्रैंडमा? फादर. व्हाट डिड ग्रैंडमा आस्क रोहन? रिडल्स. हाउ मेनी रिडल्स डिड ग्रैंडमा आस्क? 3. व्हाट वाज द रिडल दैट रोहन आस्क? ए हॉर्स. वर ग्रैंडमा एंड फादर एबल टू आंसर रोहन्स लास्ट रिडल? Yes. Okay. Yes, they were able to answer. Now I think all of you understand. I will teach rest of the lesson in the next part. I will teach some phonics in the next part. Thank you.